तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है तुम सभी का बकचोदी के एक नई कार्यक्रम में। तो आज की वीडियो में बात करने वाले बालवीर 3 और भूल भुलैया 3 के बारे में। यस, मेरी फेवरेट शो बालवीर 3 का सेकंड प्रोमो रिलीज हो चुका है। उसका फर्स्ट प्रोमो आज से 2 महीने पहले ही रिलीज हुआ था। मुझे पता है तुम लोगों का भी बचपन में फेवरेट ही रहा होगा। एंड दूसरे तो कार्तिक आर्यन के भूल भुलैया 3 की भी अनाउंसमेंट हुई है। मैं आत्माओं से सिर्फ बात नहीं करता, आत्माएं मेरे अंदर आ भी जाती हैं। ये फिर आ गया। जब कार्तिक आर्यन की भूल भुलैया 2 हिट हुई तो लोगों को लगा बॉलीवुड की डूबती हुई नैया को कार्तिक आर्यन बचाएंगे। लेकिन जब कार्तिक आर्यन की शहजादा फ्लॉप हुई तो लोगों का तो छोड़ो, मेरा भी कार्तिक आर्यन पर से भरोसा उड़ गया है। तुमसे ना हो पाएगा। भाई, बॉलीवुड की डूबती हुई नैया को बचाने के लिए एक अच्छे एक्टर की जरूरत नहीं है, एक अच्छे डायरेक्टर और राइटर की जरूरत है जो अच्छी अच्छी कहानियां लिखे। ये बड़ी अच्छी बात कही है। ले देखिए, इनके पास वही पुरानी घिसी पिटी 2 कहानियां हैं। अक्षय कुमार की मूवी है हाउसफुल 4 बना दो, सलमान खान की मूवी है टाइगर 3 बना दो, कार्तिक आर्यन की मूवी है भूल भुलैया 3 बना दो। बन गया, कोई बात नहीं, साउथ की रीमेक बना दो। भाई आपका नॉलेज तो कमाल का है। एक अनाउंसमेंट है, आई एम बैक। आपने याद किया दिल से, मैं दिल जीतने आया फिर से। बालवीर 3 के प्रोमो को देख करके फाइनली मैं ये कह सकता हूँ कि बालवीर 3 का वीएफएक्स आदि पुरुष के वीएफएक्स से बेटर ही है। बात तो सही है। 550 करोड़ में इन लोगों ने ये कार्टून बनाया था। एटलीस्ट कार्टून भी इससे कम बजट में बन जाता है। धिक्कार है हम पर। तो यार बस आज के लिए बस इतना ही। अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बाकी मैंने डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक भी दे रखा है, तो मुझे जाकर के इंस्टाग्राम पर फॉलो जरूर कर लेना। ओके, बाय, नमस्ते।